भाई मेरे को मजा आ रहा है पूरा रैश चलने में। ओ देखो भाई ने निकाल दिया भाई एप्पल, एप्पल पैसा बोलता है गाइस। ते कुत्ते देखे ओ मां दी मेले दीती दांते विंजो। सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसी है अपनी यूट्यूब फैमिली, होप करते हैं गाइस आप सभी बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे और सभी अपनी अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। सो गाइस फाइनली आज हम लोग फिर से आ चुके हैं अपने पुराने वाले सेटअप पे। फिलहाल अभी हम लोगों ने जैकेट वगैरह पहन ली है और इसको देख के तो आप सभी को पता लग ही गया होगा कि आज हम लोग जाने वाले हैं राइड पे। अभी फिलहाल मैंने अपने दोस्त को कॉल कर लिया है क्योंकि बहुत दिन हो गए हैं मैंने राइड वगैरह कुछ नहीं करी है। बाइक इनफैक्ट मैंने जो अपना रुद्रा है ना उसको घर से बाहर ही नहीं निकाला है। मौसम भी ऐसे ही लग रहा है, थोड़ा बादल बादल लग रहे हैं। आज का व्लॉग हम लोग शाम के 6 बजे स्टार्ट कर रहे हैं। चलो गाइस निकलते हैं हम लोग। यार इधर बाइक में फ्यूल नहीं बचा है, कल भी मैं इसको ट्राई कर रहा था ऑन करने की। शट, मेरे को नहीं लगता ये ऑन होगा। हो जा भाई, ऑन हो जा प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। अबे यार सीन हो गया गाइस, बाइक में फ्यूल ही नहीं बचा है। डब्बे की थी, डब्बे कर दूँ क्या? पानी नहीं होना चाहिए डब्बे में ना। बाइक में फ्यूल ही नहीं बचा है। मैं बोल रहा था ना मैंने इसको चलाया नहीं है, मेरे को याद भी नहीं रही थी कि हम लोगों ने फ्यूल अप करवाना है और अभी ये ऑन ही नहीं हो रहा था। है वो बड्डी आयरन था। मेरी खुशियों की चाबी मेरा प्लेटिना भाई। अच्छा हुआ मैंने इसमें डलवा के रखा था। मेरे को लग रहा है इतना कर बथेरा होगा, बाकी देख लेंगे। वो शट अद्धा तो बाहर ही पई गया। पेट्रोल की तेज शराब। हा हो गया गाइस, स्टार्ट हो गया। हमारी बाइक इतनी मेहनत के बाद जो है स्टार्ट होगी। ओ यार जैकेट जो है वो खुली रहेगी। बड्डी मम्मी बोल रहे थे, बोला एक और जैकेट पहन ले ऊपर से। मतलब ये ताना मार रहे थे मेरे को। लेकिन यार हम लोगों को भी कोई शौक नहीं होता है कि हम लोग जैकेट पहने भाई, वो भी इतनी गर्मी के अंदर। लेकिन हाँ जब चीज़ है सेफ्टी के लिए बनी हुई है तो सही है यार, हम लोगों को पहननी चाहिए। बाकी फ़िलहाल तुम लोग ये चीज़ देखो, ये चीज़ मैं बता रहा था, ये जो लेफ़्ट वाला इंडिकेटर है ना ये ऑटोमेटिक ऑन ही रह रहा है और ये दूसरा वाला जो है ये बंद है फ़िलहाल। इसको जब हम लोग चलाएँगे ना तभी ये चलेगा। तो अभी पता नहीं क्या सीन है। ये देखो सच बताऊँ ना, इनकी जो लाइट है ना भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और अगर आप लोग भी लगवाना चाहते हो तो भाई लगवा सकते हो जेट इंडिकेटर। बाकी पहले तो मेरी बाइक में यहाँ पे थे इंडिकेटर, लेकिन हम लोगों ने जो है वो इसको अपनी जो टेल टाइट डी है मतलब या नंबर प्लेट है इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करा था। उस वजह से जो है मैंने यहाँ पे इंडिकेटर इंस्टॉल नहीं करे, क्योंकि उसके लिए यहाँ पे पत्ती लगती है और हर बार जो है वो पत्ती टूट जाती है, इंडिकेटर निकल जाते हैं और फिर बड़ा ज़्यादा लफड़ा पड़ता है। तो हम लोगों ने यहाँ पे बढ़िया ड्रिल करी और बढ़िया अच्छे से इंडिकेटर जो है वो लगा दिए यहाँ पे। चलो भाई साहब आगे चलिए, ऑडी को ओवरटेक करते हैं। ओए भाई डाउन शिफ्ट क्या प्यारा बजता है आजकल। चला ठीक है भाई ना, मिले। फाइनली गाइस रुद्राक्ष भी आ गया, लेकिन ये भी एक नई प्रॉब्लम के साथ आया। और ठीक ठाक बस बढ़िया रहा गाइस। देखो यार अभी इसमें क्या दिक्कत आ गई, मैं कह रहे थे चले ना तो बाइक का तेल ही नहीं, फिर प्लेटिने ते चोरी की तायदिच पाया। अभी गाइस देखो दूसरी दिक्कत क्या आ गई, अब इसमें जो है ना गियर ऊपर वाली साइड तो डल रहे हैं लेकिन डाउन ही नहीं हो रहे हैं। तो देखो मीटर देखो है नहीं, तीन तीजा ही है ना। हाँ। यार चलो क्या कर सकते हैं भाई, अभी चलना तो पड़ेगा। कि जो बाइक है इसमें गियर नहीं डल रहे, हमारी जो बाइक है इसमें पेट्रोल नहीं है, लेकिन हाँ इसके अंदर क्रूज कंट्रोल है। ओए चाचा चलो गाइस चलते, जय श्री राम। भाई अगली बाइक में एक्राफोबिक एग्जॉस्ट और उसकी साउंड तो तुमको पता है, लेकिन आज इसने डीबी किलर नहीं निकाला है और हमारी के अंदर है स्टॉक एग्जॉस्ट। उई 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 ओ भाई जय श्री राम। भाई रिएक्शन देखो बंदों की खतरनाक। हैप्पी भाई राम राम।
ठीक है। हैप्पी भाई ने हमारी दिक्कत 2 मिनट में सॉल्व कर दी। चलो अभी चलते हैं हम लोग। यहाँ पे नज़दीक में यार घूमने के लिए कोई जगह ही नहीं है, तो हम लोगों को जो ओ भाई खतरनाक, वो देखो भाई रिएक्शन। भाई हाँ, एकरा की मैं क्या बोल रहा था, इसकी जो साउंड है ना, है बड़ी ज़्यादा लाउड, लेकिन उतनी मतलब प्यारी नहीं है, सुकून भरी साउंड नहीं लग रही है मेरे को, जितनी एनएस की स्टॉक एग्जॉस्ट की साउंड है ना, उससे तो कम ही है। ओ भाई लीन चेक करो यार इसका, खतरनाक भाई। ओ भाई खतरनाक खतरनाक। बाकी गाइस यार पिछले कुछ व्लॉग आप लोगों ने हमारे देखे होंगे जिनमें हम लोगों ने राइड वगैरह कुछ भी नहीं करा है। हाँ सिंपल व्लॉग शूट करे थे मैंने, तो मेरे को कंप्लेंट आ रही थी कि हम लोगों को मज़ा नहीं आ रहा है व्लॉग देखने में। तो गाइस चलो ये वाला जो व्लॉग है ना, वो बाइक लवर्स के लिए रहने वाला है। फुल पावर हाइपर राइड करेंगे, जिनको हाइपर राइड पसंद है, और हमको भी हाइपर राइड पसंद ही है, तो मज़ा आने वाला है। तो जो भी हमारे चैनल पे नए हैं गाइस, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और हाँ इस वाले ब्लॉग को यार पक्का लाइक करना है ना, तभी मज़ा आएगा। ऐसे फिर मैं फिर से डिमोटिवेट हो जाऊँगा, तो फिर आगे से फिर से व्लॉग का थोड़ा कम आएंगे, मोटो व्लॉग। तो अगर आप लोग भी चाहते हैं हम लोग मोटो व्लॉगिंग ज़्यादा करें, तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, और इस वीडियो को बन के तो पहुँचा देना यार, है ना। चलिए जय श्री राम। चलो गाइस चलते हैं, और हम लोगों को ओए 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 खतरनाक भाई। चलो चलते हैं, जय श्री राम। ओह हम लोगों को यार सनसेट होने से पहले पहले जो है ना, वो वहाँ पे पहुँचना पड़ेगा, तभी मज़ा आएगा। अदरवाइज़ अगर एक बार सनसेट चला गया फिर क्या मज़ा आएगा। हो एक तो यहाँ पे गड्ढे इतने ज़्यादा है। ओ भाई फ्लाई भाई खतरनाक। चलो चलो जी, यहाँ से हम लोग हो जाएंगे ऊपर वाले रोड में। फिर से बारिश आ गई यार, इस बार मेरे को लग रहा है ना बरसात बहुत ही जल्दी आ गई। अभी क्या चला है, जून नहीं सॉरी मई चला है भाई अभी, और मई के अंदर ही बारिश आ जा रही है। 5-7 दिनों के अंदर जो है ना वो ओए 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 बेटा राम से, बेटा राम से, बेटा राम से, बेटा राम से, राम से, राम से। भाई कुत्ते यार साउंड के पीछे ऐसे भागते हैं ना, इनकी चेक पोस्ट है यहाँ पे भगा के आ रहे हैं, तो ये एकदम से दौड़ने लग जाते हैं साउंड की तरफ। इनको थोड़ी मेरे को लगता है इरिटेशन होती होनी, तो पता नहीं क्या होता है, लेकिन मैंने बहुत बार ये चीज़ नोटिस करी है कि जब भी हम लोग बाइक भगा रहे होते हैं ना, कुत्ते ऐसे आते हैं हमारी तरफ भागते हुए। फोटो फाटो बाहर ही लेने। भाई मेरे को मजा आ रहा है पूरा रैश चलने में। ये कैसी रही राइड गाइस? देखो फाइनली सनसेट होने से पहले हम लोग भाई पहाड़ों में पहुंच गए, जहाँ पे हम लोगों ने सोच के रखा था। ओ भाई पहुंच गए हम लोग अपनी लोकेशन पे। ला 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 अब इतनी अच्छी लोकेशन पे हम लोग आके रखे तो भाई थोड़े बहुत फोटोज तो बनते हैं, हैं? ओ देखो भाई ने निकाल दिया भाई एप्पल, एप्पल पैसा बोलता है गाइस। अच्छा अच्छा देख लेते हैं भाई। ओके ब्रो ओके, करो चेक करो। और भाई हमको तो आया फुल पावर मजा यार,
मतलब आज जो है राइड करी बढ़िया आराम से, और भाई के साथ राइड करने में भी काफी ज्यादा मजा आता है। फुल पावर बड़े कुत्ते बढ़ गए खाने के लिए। हाँ वारा वो माँ एकदम से आगे, मैं डर गया, मैं गई इसने दे दी धंधे। एक बार जो है साउंड चेक करवा देते हैं आपको। हाँ ओ भाई बस खतरनाक। अब सिर्फ एक को चला के दिखाओ जरा। हाँ भाई बहुत प्यारा। रुको एक मिनट, चलो चलो बस भाई बहुत प्यारा यार, बहुत प्यारा। हाँ ये लाउड है, ये प्यारी सी। हाँ सही सही, चलो इसको भी सुना दो। खतरनाक है डीबी। हाँ अगर डीबी किलर निकाल देंगे फिर तो भाई और ज़्यादा लाउड हो जाएगी, लेकिन काफ़ी खतरनाक साउंड है। बॉस भाई बॉस बहुत प्यारा यार, बहुत प्यारा।